खरगोश हमेशा कछुए का मजाक बनाता है कि तुम बहुत स्लो चलते हो। कछुआ उसे रेस का चैलेंज देता है। दोनों में रेस स्टार्ट होती है। खरगोश जल्दी से भाग उठता है जबकि कछुआ आहिस्ता आहिस्ता चलता है। कुछ देर के बाद खरगोश सो जाता है। उसे नींद आ जाती है। सोचता है कछुआ बहुत पीछे है, लेकिन कछुआ आहिस्ता आहिस्ता चलता रहता है और आगे बढ़ता रहता है। थोड़ी देर के बाद खरगोश की जब आँख खुलती है तो वो देखता है कि कछुआ बहुत दूर पहुंच चुका है। खरगोश जल्दी से उठता है और भागता है। बहुत तेज भागता है, लेकिन बहुत देर हो चुकी होती है। कछुआ आहिस्ता आहिस्ता चलते जीत के करीब पहुंच जाता है और जीत जाता है। खरगोश को अपने किए पे बहुत पछतावा होता है। वो उससे माफ़ी मांगता है और